आज जो है दोस्त एक प्रॉब्लम के बारे में हम बताएंगे। देख सकते हैं ये एलजी कंपनी का टीवी है। यहाँ पे एलजी लिखा हुआ है और इसमें क्या प्रॉब्लम आ रहा है, इसमें प्रॉब्लम ये आ रहा है कि इसमें साउंड नहीं दे रहा है। तो कस्टमर का कहना है कि पिक्चर तो दे रहा है, देख सकते हैं पिक्चर भी इस जगह पे दे रहा है, लेकिन इसमें साउंड नहीं आ रहा है। तो क्या प्रॉब्लम है वो आज हम अपने वीडियो में इस जगह पे आप लोग को दिखाने वाले हैं। तो सबसे पहले नंबर टीवी को हम बंद कर लेंगे इस जगह से। यहाँ से हम बंद कर दे रहे हैं और बंद करने के बाद इस टीवी को जो है यहाँ से अब हटा लेंगे उस जगह से। और हटाने के बाद आप लोग को हम दिखा रहे हैं, तो इसे इस जगह से रिमूव कर लेना है खोलकर। तो सबसे पहले नंबर एक पर से जितना भी चादर उधर है उसको हटा लेंगे और हटाने के बाद इसको जो है इस जगह से हमको हटाना होगा। तो देख सकते हैं दोनों के बैंडेज एक ही में किया हुआ है, सेट टॉप बॉक्स का भी। तो इसको हटा पाना तो थोड़ा मुश्किल लग रहा है इस जगह से, लेकिन मुश्किल है तो यहाँ से हमको खोलना होगा। और खोलने के बाद इस सेट टॉप बॉक्स को अभी हम यहाँ रख दे रहे हैं फिलहाल के लिए इस जगह पे। और इस प्रकार से रखने के बाद इस टीवी को यहाँ से उतार लेंगे, बहुत वजन भी है। और इसे उतारने के बाद देख सकते हैं देहात क्षेत्र में यही व्यवस्था मिलेगा, यानी चाहे तो खटिया मिले या चौकी मिले तो ये व्यवस्था मिलेगा दोस्त। और इसी व्यवस्था के साथ में काम करना पड़ता है। तो इसको हम खटिया पर रख दिए हैं और खटिया पर रखने के बाद शायद आप लोग तरफ क्या बोला जाता है कमेंट करके जरूर बताइएगा। और इसे रखने के बाद इस प्रकार से घुरा लेंगे और घुराने के बाद सबसे पहले नंबर इसे हम खोल ले रहे हैं यहाँ से। तो यहाँ से इस टीवी को बैक साइड का कवर जो है सो ओपन कर लेना है। तो इस जगह से हम इसको खोल लेंगे और सभी स्क्रू को हम इस जगह से खोलेंगे। और खोलने के बाद देखेंगे कि क्या प्रॉब्लम है जिसकी वजह से इसमें साउंड नहीं आ रहा है। तो इस जगह पे देख सकते हैं सभी पेच को हम खोल के रख दे रहे हैं। और नीचे में भी 2 पेच लगा हुआ है इसका, तो नीचे से भी हम 2 पेच को हम खोल लेंगे इस जगह से इस प्रकार से। तो इस जगह से इसको खोलने के बाद थोड़ा नजदीक से दिखाइएगा। तो इस जगह से सभी पेज को हम खोल लेंगे सबसे पहले नंबर। तो इस जगह से जो है सभी पेज को हम इस प्रकार से खोल दिए। और खोलने के बाद इस बैक कवर को हम साइड में कर ले रहे हैं इस जगह से, साइड में हम कर दिए। और साइड में करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं हम दिखाएंगे आप लोग को कि क्या प्रॉब्लम इसके साथ में आ रहा है जो कि साउंड नहीं दे रहा है इस जगह पे। तो सबसे पहले नंबर मल्टीमीटर को हम ले रहे हैं और मल्टीमीटर को लेने के बाद आप लोग को दिखा रहे हैं। और उस प्रकार से हम टीवी को खोल दिए। थोड़ा और नजदीक से दिखाइए, और नजदीक से थोड़ा सा। तो इस जगह पे घुसा भी रहे हैं, जो वीडियो कर रहे हैं दोस्त बहुत ज्यादा खिसियाते भी हैं, तो उसके लिए हम क्षमा चाहते हैं। और देख सकते हैं मेरे वीडियो में आप देख सकते हैं कि इस प्रकार से आगे पीछे कर दे रहे हैं कैमरा को। तो इस जगह पे हम चेक करेंगे। सबसे पहले नंबर स्पीकर को हम चेक करेंगे। तो स्पीकर को चेक करने के लिए क्या करेंगे, ये मेरे पास मल्टीमीटर है, इसको हम बजर मोड पे लगा लिए हैं। और बजर मोड पे लगाने के बाद इस प्रकार से ये आवाज कर रहा है, देख सकते हैं। और इसको इस जगह पे रख दे रहे हैं और यहाँ पे स्पीकर लगा हुआ है, थोड़ा दिखा दीजिएगा इस जगह पे, यहाँ पे दिखाइए। और इस जगह पे स्पीकर लगा हुआ है, तो यहाँ पे हम इसको सटा कर देखेंगे कि मेरा बज्जर आ रहा है कि नहीं। तो इसमें बज्जर आ रहा है, तो यह स्पीकर सही है। दूसरा साइड हम देखेंगे चेक करके। तो ये साइड में हम देख ले रहे हैं। तो दोनों स्पीकर जो है इस जगह पे सही बता रहा है, लेकिन इसमें साउंड नहीं दे रहा है। तो साउंड नहीं देने का कारण क्या है, यहाँ पे आईसी लगा हुआ है। तो आईसी हम दिखाएंगे कि कितना नंबर का ये लगा हुआ है, और इसी आईसी की वजह से ये साउंड नहीं दे रहा है इस जगह पे। तो इसमें हम वोल्टेज भी चेक करेंगे। तो वोल्टेज चेक करने के बाद आप लोग को हम दिखा रहे हैं कि किस वजह से ये साउंड नहीं दे रहा है। तो एलजी में ज़्यादातर आईसी तो खराब नहीं होता है, खराब हो जाता है, कहीं कहीं प्रिंट छोड़ देता है, उसके वजह से प्रॉब्लम आ जाता है, नहीं तो किसी भी प्रकार से दिक्कत आ सकता है। तो इस जगह पे प्रिंट देख सकते हैं क्लियर है। तो इसे हम चेक कर ले रहे हैं और चेक करने के बाद आप लोग को भी दिखाएंगे।
तो इस जगह पे ये आईसी का प्रिंट है यहाँ पे, तो इस पे हमको वोल्टेज भी चेक करना होगा और उसके बाद स्पीकर को भी हम चेक करेंगे। हो सकता है कि स्पीकर में दिक्कत हो या ना हो, वो बताएंगे हम अपनी वीडियो में। तो यहाँ से सबसे पहले नंबर जैक को हटा ले रहे हैं और जैक को हटाने के बाद अब स्पीकर को हम इस जगह पे चेक कर ले रहे हैं। तो इस जगह पे देख सकते हैं स्पीकर जो है यहाँ पे सही है बता रहा है, लेकिन इसमें क्या प्रॉब्लम आ रहा है कि ऑडियो नहीं दे रहा है, तो उसको भी हमको चेक करना होगा इस जगह पे। अब जो है दोस्त थोड़ा सा प्रॉब्लम इस जगह पे आ गया है, और प्रॉब्लम क्या आ गया है यहाँ पे देख सकते हैं ये बोर्ड जो है इसमें आईसी का प्रॉब्लम है। तो आईसी सबसे पहले नंबर हम निकाल ले रहे हैं और निकालने के बाद आप लोग को इस जगह पे दिखा रहे हैं। तो इसे सबसे पहले नंबर रिमूव कर लेंगे और रिमूव करने के बाद आप लोग को दिखाएंगे कि इसमें दिक्कत क्या है। बेटा लाइन मारते तो और थोड़ा थोड़ा तो दिक्कत हो जाता है, कैसे कि सामान न रहने के कारण प्रॉब्लम बढ़ जाता है। अब यहाँ से हमको 10 किलोमीटर दूरी पे जाना होगा इस सामान लाने के लिए खास करके। तो ये आईसी को हम इस जगह से रिमूव कर दे रहे हैं सबसे पहले नंबर इसमें से, इस प्रकार से यहाँ से इसको हम रिमूव कर लेंगे। और रिमूव करने के बाद आप लोग को हम दिखा रहे हैं कि इसमें दिक्कत क्या हुआ है। तो इस जगह पे जो है इस आईसी को हम निकाल ले रहे हैं और निकालने के बाद देख सकते हैं इस प्रकार से ये फट गया, यानी चेक करते भर में ये फट गया है इस प्रकार से। तो हमको दूसरा आईसी लाना होगा और न्यू आईसी लेकर आएंगे और इसी आईसी को हम लगा के अपने वीडियो में आप लोग को दिखाने वाले हैं। देख सकते हैं इस प्रकार से ये आईसी है, तो इसी को हम इस जगह पे लगाएंगे और लगाने के बाद आप लोग को हम दिखा रहे हैं कि ऑडियो देता है कि नहीं देता है। और अब जो है दोस्त इस जगह पे जो है से आईसी हम ले लाए हैं मार्केट से, तो इस प्रकार से आईसी हम लेकर आए हैं। तो इसी आईसी का यूज लेंगे हम यहाँ पे। तो इसको सबसे पहले नंबर इस जगह पे सेटअप कर ले रहे हैं, यानी लगा ले रहे हैं। और लगाने के बाद तो इस जगह पे इसको बैठा दिए हैं। और बैठाने के बाद जब अब बाहर खाओ, और बैठाने के बाद अब क्या करेंगे, इसको हमको कस देना है। तो इस जगह पे इसको हम टाइट कर देंगे आईसी को इस प्रकार से। यहाँ पे इसको हम फुल टाइट कर देंगे। फुल टाइट इसको कर दिए और फुल टाइट करने के बाद अब इस जगह पे हमको सोल्डिंग करना है। तो इसे हम सोल्डिंग कर लेंगे और सोल्डिंग करके आप लोग को दिखाएंगे। और नज़दीक से करिए। तो यहाँ पे हम पेस्ट लगा ले रहे हैं सबसे पहले नंबर इस जगह पे, और पेस्ट लगाने के बाद इस जगह पे हम सोल्डिंग कर लेंगे। इस प्रकार से सभी पिन को इस जगह पे सोल्डिंग कर देना है। तो यहाँ पे हम सोल्डिंग कर दिए और सोल्डिंग करने के बाद यहाँ पे आईसी लगाने का जो सेटअप था वो कंप्लीट हो गया। तो सुन ही रहे बाबू। और यहाँ पे आईसी हम लगा दिए हैं और लगाने के बाद अब इसमें हम फिर से दोबारा से पावर देंगे और पावर देकर देखेंगे चेक करके। और पावर देने के बाद इसको हम चेक कर ले रहे हैं। उससे पहले मीटर को साइड में रख ले रहे हैं इस जगह पे, और इसमें इस जगह से पावर दे देंगे और देखेंगे सबसे पहले नंबर के हीट हो रहा है कि नहीं हो रहा है आईसी। जैसे कि एक आईसी जो है फट गया था इस जगह पे, देख सकते हैं इस प्रकार से आईसी अभी हीट नहीं हो रहा है। और इसको क्या करेंगे, अब स्पीकर का केबल जो है इस जगह पे हम लगा लेंगे और लगाने के बाद देखेंगे कि इस जगह पे ऑडियो आ रहा है कि नहीं। तो केबल हम लगा दिए हैं और लाइट दे दिए।
और ऑडियो अब चेक करेंगे और देख लेते हैं हिट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो इस जगह पे जो है थोड़ा सा वोल्टेज भी हम चेक कर लेंगे कि वोल्टेज मेरा इस जगह पे प्रॉपर तरह से बन रहा है कि नहीं। तो वोल्टेज यहाँ पे नहीं निकाल रहा है, तो नहीं निकालने का कारण क्या है उसके बारे में भी हम अपनी वीडियो में आप लोगों को बताएंगे। और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्त, हम टीवी को बना कर रख दिए हैं और चालू भी कर दिए हैं। तो साउंड को थोड़ा सा म्यूट कर लिए थे और अब साउंड हम आप लोग को दिखा रहे हैं। इस जगह पे देख सकते हैं तो साउंड यहाँ पे देना स्टार्ट कर दिया है और थोड़ा सा इसको हम दूसरा में कर ले रहे हैं जिससे कि आप लोग को क्लियर पता चल सके साउंड। तो इस जगह पे हम मान लिया कि पिक्चर ना करके हम रेडियो चैनल में चेंज कर ले रहे हैं इसको और देखते हैं इसमें साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो इस जगह पे नो सिग्नल है, लेकिन दूसरा चैनल हम देखेंगे तो इस जगह पे देख सकते हैं साउंड मेरा इस जगह पे क्लियर आ रहा है इस प्रकार से देख सकते हैं यहाँ पे बहुत। तो आईसी को चेंज करने के बाद यहाँ पे जो है टीवी में साउंड आना स्टार्ट हो गया। तो ज्यादा टाइम ना लेते हुए इस वीडियो को इसी जगह पे समाप्त करते हैं और नेक्स्ट वीडियो जो है से जल्दी अपलोड करेंगे आप लोग के बीच में।